Dear students, today we will be starting with pathology second unit, that is the clinical pathology part, and we will be starting with the disease conditions, and that today we will be starting with the respiratory system. And in respiratory system, first we will be seeing the disease condition, that is tuberculosis. What is tuberculosis? It is a very common condition in our Indian society because of the poor nutrition status. Due to the poor living conditions, once upon a time, few years back, it was the major cause of death in each underdeveloped or developing country because of the densely populated area, the houses which was made was without good air entry and all, because it's an airborne infection. Through the air droplets, the infection is spreading. So we are getting it from the environment, and if our immunity is low, we will easily catch that infection. So we'll study about tuberculosis today. So tuberculosis, what is it? Is granulomatous inflammation. It's the granulomatous inflammation which happens in the lungs, that is the respiratory system. So actually this tuberculosis can happen in brain, in spinal cord, in different organs, in different areas it can happen. But today we'll be focusing only on the respiratory system. So it will be mainly with the lungs part. So it's a tuberculosis is granulomatous inflammation which occurs there's an infection which occurs in humans with active tuberculosis. So this is what is the causative organism for that. The causative organism for tuberculosis is Mycobacterium tuberculosis or Koch bacilli SC. It is slender, having aerobic rods, and has waxy cell wall. Waxy cell wall it has, and it helps in it stays places where it is usually found. This Mycobacterium tuberculosis, where it will be usually present. It is usually present in the place where the best oxygenation is there. So where is the place where the best oxygenation is present? We receive the best oxygenation in our body, which is the area which is highly oxygenated, that is the lungs, because all the process of respiration, inspiration, during inspiration we'll take oxygen that goes into our lungs, and then through circulation while breathing out, the deoxygenated oxygen comes out. So usually the lungs, it is usually present at tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis is usually present in the highly the best oxygenated place it is present. So what is tuberculosis? Tuberculosis is a granulomatous inflammation present usually in the human beings, and the causative organism is Mycobacterium tuberculosis, which is usually present in the best oxygenate the body part where we have the maximum oxygenation. So it is the lungs, and lungs also where it is the most oxygenated part, it is in the upper lobe of the lungs. If we'll see the lungs, if we have, it is the trachea which is coming, then trachea gets divided into two part, that is the left lung and the right lung. So this is the this is one lung and this is the word. So this bronchi is getting, so the upper lobe. This is the upper lobe where the maximum oxygenated area, because of the bronchi getting the trachea is branching out. Bronchioles are branching out here. So the maximum oxygenated area is the upper lobe. So usually it is present in the upper lobe. And this lungs also, the lobe is divided into right, left, and has only two lobes. Why? Because here the heart is situated. Because of that, the heart takes a place. So here only two lobes are there, and the right lung is divided and has the three lobes. So it's usually present is in the upper lobes of the lungs. We'll usually see that the maximum oxygenation is there. Now mode of transmission. The different mode of transmission is by, we have the different mode of transmission by which tuberculosis spread happens. It is by inhalation. Air, that is while through breathing, there is a droplet infection. So when in the atmosphere, where if the tuberculosis bacilli are there, and well, immunity is, because immunity is the thing which allows us
to fight the infection. So if there is mycobacterium tuberculosis is there, and if our immunity is low, is less, then through inhalation we will easily catch up tuberculosis. That is by through breathing, or inhalation is through breathing. Second is injection. Injection is by when we are taking something. Injection means we are eating something. Through that it is coming. Usually when how it comes, it is by the unpasteurized milk if we are taking. Means usually from the bovine, from the cow's milk, or from the buffalo milk, it is a bovine nature from it. And अगर हम दूध को बिना उबाले हम अच्छे से बिना उबाले हम पीते हैं तो chances है कि अगर उन animals में अगर tuberculosis है तो that will get easily. तो क्या कि वो चीज़ें we have to cook and then only we have to drink. उबाल के ही पीना चाहिए. So that's how through injection we will get the tuberculosis. Then is third is by inoculation. Inoculation is by through the skin or through the organs through the skin how it will enter, that usually in the postmortem cases. The postmortem cases from because it takes a long time and it's a dead tissue already. The body is decomposed. So from decomposed thing the infection will spread. That is through inoculation it happens. Then is transplanted. Transplanted is it is during the delivery when if the mother is having tuberculosis, then through transplacental route because the child will have all the nutrition through the placenta. So through the placental route the baby can have tuberculosis. So that is how through the transplacental route it will have. So that the four modes of transmission are inhalation, injection, inoculation, and transplacental. Inhalation by breathing, by through the air. Injection by eating any unpasteurized without uncooked thing if you are eating. Then inoculation, that is through the decomposed thing through our directly through the skin we are getting. Transplanted to the transplantation, that is if the mother is having, the baby will be getting. That are the different modes of tuberculosis. The way we will get the transmission of tuberculosis will happen. Then we'll see about etiology of pathogenesis. This is tubercular spread can happen through three ways. That is the lymphatic spread, hematogenesis spread, and through local spread. What happens in lymphatic spread? In lymphatic spread, it usually happens through the lymphatic system. Through the lymphatic system, it usually spreads. The basally can pass through the lymphoid follicles to pharynx, bronchi, to bronchioles, intestines, regional lymph node. So through the lymphatic system, because as blood circulates all over the body, there is a lymphatic fluid also circulates. So through the lymphatic fluid, if it is having tubercular basically anywhere, so through the circulation it can go anywhere and it can will that area will have the tubercular basically. So the causes is regional tuberculosis or lymphadenitis, that is the causes of it. Then second is hematogenesis. Hematogenesis means the spread is through blood. Through blood circulation, if there is any tubercular in the blood, so through the blood circulation what happens, this will get transformed, circulated through the ulcerated wall of there is ulcerations in the vein or arteries. Through circulation it can go and it can be transmitted to different parts of the body. So that is how through hematogenesis group, that is the blood. So and this there will be it will the production of millet cyst lesions will be there. So wherever through blood it will be going and observing the place, there will be millet means दाल जैसे छोटे छोटे रहते हैं, और उसके हिसाब से लंग्स में जाके मैं फिर देखते एक्सरे लाइक ये टाइप के पैचेस सबको एक्सरे में मिलेंगे. ये क्या कि इस तरीके से रहेगा. सो दिस आर द डिफरेंट स्प्रेड्स जो तो ये दिस आर द डिफरेंट
जो मेटोजेन सिस्टम मिलेट्स जैसा जाके एंड यूजली इट कैन इट कैन गो एंड अटैच टू द लिवर लंग्स किडनी देन द बोन्स यहाँ सब पे जाके स्टिक हो जाएगा और जिस एरिया में जाके वो प्लेसमेंट ले रहा है वो एरिया में वो होगा तो वो जो जैसे अगर बोन्स में है तो अपन विल कॉल द मस बोन टीवी इफ इट्स हैपनिंग इन द इट्स हैपनिंग इन द लंग्स विल कॉल पल्मोनरी टीवी इफ इट्स हैपनिंग इन द लिवर इट विल सी बी बिलियरी टीवी इफ यू आर हैपनिंग इन द किडनीस सो जहाँ पे वो जाके अब कैप्चर कर रहा है उस साइट के हिसाब से अपन उसको टीवी को स्प्रेड देंगे नाम देंगे देन इज द लोकल स्प्रेड कैसे होता है थ्रू मैक्रोफेजेस से क्या है कि सराउंडिंग टिश्यूज में स्प्रेड होता है और वहाँ पे जब वो जहाँ भी जाके मैक्रोफेजेस जाके स्टिक होता है तो लाइक टीबी ऑफ फेरेंजाइटिस टीबी ऑफ लैरिंजाइटिस टीबी ऑफ पेरिटोनियम पेरिटोनाइटिस और ट्यूबरकुलर तो इस तरीके से क्या है कि इसका इट्योपैथोजेनेसिस है तो पैथोजेनेसिस स्प्रेड इज थ्रू थ्री रूट्स दैट इज लिम्फैटिक स्प्रेड थ्रू लिम्फ नोड्स मैटोजेन स्प्रेड दैट इज थ्रू द ब्लड एंड लोकल स्प्रेड दैट इज थ्रू द मैक्रोफेजेस That is the three different mechanisms of spread. Then we'll see about the types of tuberculosis. Types of tuberculosis के there are three types of tuberculosis: primary, secondary, and miliary. Primary means primary tuberculosis वो है जब क्या बोलते हैं जब patient को कभी भी patient has never been exposed to any TB patient. ट्यूबरकुलर बेसलेस वो कभी भी एक्सपोज नहीं हुआ तो उसके अंदर में कहेंगे सेंसिटिव टू दैट सेंसिटिव होने के कारण अगर उसकी इम्यूनिटी लो है तो वेरी इजली विल कैच द इन्फेक्शन सो प्राइमरी ट्यूबी है कि इज नेवर बीन एक्सपोज इसके कारण क्या है कि दैट पेशेंट विल बी सेंसिटिव रहेगा हाइपर सेंसिटिव रहेगा और उस हाइपर सेंसिटिविटी के कारण क्या है कि वहाँ पे रेसिस्टेंट विल इंक्रीज रेसिस्टेंस टू द डिसीज सेकेंड इज उसके बाद और ये जहाँ पे बेसले जाके फोकस होगा और ये टीबी आएगा विल गेट ट्रीटमेंट एंड इट विल कॉफ देन नेक्स्ट इज द सेकेंडरी और पोस्ट ट्यूबरक्लोसिस सेकेंडरी में क्या होता है वंस आ चुका है देन बहुत सेंसिटाइज हो चुका है और उसके बाद उसको बहुत सालों तक तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा एंड आफ्टर सर्टेन पार्ट ऑफ टाइम जब उसके आफ्टर मेनी डिकेड्स जब उसके बॉडी की इम्यूनिटी कम होती है एट दैट टाइम क्या कि ये जो कहीं ना कहीं होस्ट हमारे बॉडी में वो अपना एक्टिवेशन शुरू करेगा तो ये यंग एज में जब उसकी इम्यूनिटी अच्छी है ऑलरेडी वो एक्सपोज हुआ है और जब तक उसकी इम्यूनिटी अच्छी उसको कुछ नहीं होगा लेकिन जहाँ पे उसका वो डिजीज फाइटिंग पार्ट उसके बॉडी में लो होने लगता है वो दैट टाइम क्या है कि वो उभर के आएगा दैट इज सेकेंडरी ट्यूबरक्लोसिस दैट इज अ मिलियरी ट्यूबरक्लोसिस मिलियरी ट्यूबरक्लोसिस कैसा होता है इट ऑकर्स वेन ऑर्गेनिजम्स ड्रेन थ्रू लिम्फैटिक्स ड्रेन हो गए लिम्फैटिक डक्ट्स में लिम्फैटिक ड्रेनेज के थ्रू लिम्फैटिक डक्ट में जाएगा और वहाँ से वो राइट वीनस रिटर्न के थ्रू राइट साइड ऑफ द हार्ट में जाके इट विल गो इनटू द पल्मोनरी आर्टरीज तो जो मिलियरी स्प्रेड किया थ्रू द ब्लड है तो दैट इज हाउ वो टीबी हुआ थ्रू लिम्फैटिक्स और ड्रेन होगा लिम्फैटिक डक्ट में लिम्फैटिक डक्ट से थ्रू वीनस रिटर्न वो हार्ट में राइट साइड ऑफ द हार्ट में जाएगा एंड देन दैट इट विल गो टू द पल्मोनरी आर्टरीज तो यहाँ पे क्या है कि तो पेशेंट को जाके मिलियरी टीबी होगा तो दैट इज द थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीबी प्राइमरी सेकेंडरी एंड मिलियरी टीबी तो प्राइमरी है जब पेशेंट को कभी भी डिसीज नहीं हुआ उसको फर्स्ट टाइम हो रहा है फर्स्ट टाइम में वो कभी एक्सपोज ही नहीं हुआ कभी एक्सपोज ही नहीं हुआ और वो उस फर्स्ट टाइम जब एक्सपोज होता है तो उस दैट टाइम वो उसे सेंसिटाइज होगा सेंसिटाइज होगा और रेसिस्टेंस डेवलप करेगा क्योंकि जब तक अपन किसी के भी कॉन्टैक्ट में नहीं आते वी विल नॉट डेवलप द जैसे अभी कोरोना वायरस है कोरोना वायरस का भी क्या बोल रहे हैं कि जिसको एक बार कोरोना वायरस पॉजिटिव हो चुका है उसका ब्लड सीरम लेके प्लाज्मा ट्रीटमेंट कर रहे थे वो उसका जो क्योंकि क्या है कि वो आप उससे क्या हो गया वो जिसको एक बार आ गया दे हैव गॉट इम्यूनिटी सेंसिटाइव वो सेंसिटिव हो चुका है तो उसको उसके ब्लड के प्लाज्मा को लेके दूसरे जो हो रहा है उनके ट्रीटमेंट के लिए यूज़ कर रहा है जैसे न्यू ट्रीटमेंट मेथड विच है विच हैज कम अप सो उस तरीके से है कि प्राइमरी में पेशेंट को फर्स्ट टाइम वो उसे एक्सपोज हो रहा है और उसको हो रहा है देन ही विल गेट सेंसिटाइज टू सेकेंडरी में वो एक बार आ चुका है उसके बॉडी में है वो लेकिन जब तक उसके बॉडी की इम्यूनिटी और उसका हेल्थ अच्छा रहता है
कुछ भी नहीं होगा, लेकिन जैसे उसका हेल्थ डाउन होगा देन इट विल टेक एन अपर हैंड. तीसरा थ्रू मिलियरी, दैट इज थ्रू द लिम्फैटिक लिम्फ नोड से लिम्फैटिक्स में जाएगा. लिम्फैटिक्स से थ्रू वीनस सर्कुलेशन क्या होगा, इट विल गो इन टू द राइट एट्रियम. राइट एट्रियम में जाके वो पल्मोनरी आर्टरीज में जाएगा एंड देन जहाँ ब्लड पल्मोनरी आर्टरीज ऑल थ्रू ब्लड में बॉडी में सर्कुलेशन होता है, तो वहाँ से वो जहाँ जाएगा तो वहाँ पे जाके वो कॉज करेगा टीबी, दैट इज अ मिलियरी टीबी. सो दैट आर द थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीबी. नाउ वी विल सी अबाउट द पैथोलॉजिकल चेंजेस. पैथोलॉजिकल चेंजेस में क्या होता है, अपर इन लोकल में ट्यूबरक्लोसिस इन पैथोकैटिन, लोकल लेशन प्रेजेंट होगा. फर्स्ट में क्या है, लोकल लेशन जहाँ भी ट्यूबरक्लोसिस हो रहा है, इट मे बी इन द लंग्स, इट मे बी इन द ब्रेन, इट मे बी इन द स्पाइनल कॉर्ड, और जहाँ भी होगा वहाँ पे क्या होगा, यू विल गेट लेशंस, यू विल बी गेटिंग छोटे छोटे ऐसा करके लेशंस मिलेगा. तो वो जो है वो अब यूजली इट विल सीम, क्योंकि ये हमने देखा कि पल्मोनरी टीबी कहाँ पे होता है ज्यादा, मैक्सिमम ये कहाँ पे होता है, हाईली ऑक्सीजनेटेड एरिया में, देयर इज अ अपर लोब. सो मेनली चांसेस है कि लंग्स का ये अपर लोब में ये लेशंस आपको एक्सरे, अब इसके लिए क्या करके अपन एक्सरे से दिखेगा तो नहीं, सो विल टेक द एक्सरे. तो एक्सरे में जो है अपर लोब में यू विल गेटिंग तुमको लेशंस मिलेंगे. सो दैट अपर लोब में आपको लेशंस मिलेंगे, तो वहाँ पे वो ट्यूबरक्लोसिस जो है वो क्या करेगा, इट विल इट वहाँ पे वो ग्रैनुलोमास फॉर्म करेगा एंड देन वहाँ पे ट्यूबरक्लोसिस का वो आएगा. देन ट्यूबरकल फॉर्मुलेशन होगा. ट्यूबरकल फॉर्मुलेशन क्या होगा, जहाँ भी कैविटी है जहाँ भी कंसोलिडेशन होगा. कंसोलिडेशन मीन्स स्पेशल लिजन फॉर्म हुआ, लिजन फॉर्म बने का कंसोलिडेट वहाँ जमा होगा तो वो जो जहाँ भी वो कैविटीज है वहाँ लिशन वो स्प्रेड होगा. वंस लिशन स्प्रेड हुआ, लिशन स्प्रेड होने के बाद में क्या कहते हैं, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि वहाँ पे स्कार फॉर्म होगा. अपन जैसे कि अपने बॉडी में कुछ भी कट होता, वुंड होता, एक्सीडेंट होता, अपन क्या देखते हैं, पूरी हीलिंग होने के बाद में जहाँ भी कट हुआ वहाँ पे एक स्कार छूट जाता है. तो वैसे ही जहाँ भी टीबी हुआ है वहाँ पे क्या हुआ, एक स्कार छूटेगा और वो कैल्सिफिकेशन होगा. वह कैल्सिफिकेशन ऑफ स्कार होगा जो वो अपन को आफ्टर मेनी ईयर्स ऑल्सो विल टेक एन एक्सरे और एनीथिंग, पेशेंट हैज बीन गॉट हील्ड, सब चीजें ठीक है, उसके बाद वो सालों बाद में क्या हुआ कि भी अपन एक्सरे वगैरह लेंगे तो देखा जाएगा. लेकिन वंस में एक केस हैपेंड इन केस वन ऑफ माय आंटी हु हैड टू हु उसने पहले उसके उनके हस्बैंड के बाद में उनके हस्बैंड के डेथ के बाद में उनके बेटे ने उनको जो अब्रॉड में लेके गया. फर्स्ट जब गई तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, शी वॉज फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन वहाँ जाने के बाद उसको निमोनिया हुआ एंड निमोनिया होकर देन शी वॉज हॉस्पिटलाइज्ड और उसको बहुत करीब 3 महीने एडमिट थी और उसके बाद में शी रिकवर होने के बाद फिर वो इंडिया आई. इंडिया आने के बाद में अगेन सन वॉज टेकिंग अगेन उसके कुछ समय बाद फिर से लेके जा रहा था, लेकिन तब उसमें क्या होगा, उसको वहाँ पे जाने के लिए वीज़ा नहीं मिला, क्योंकि जब मेडिकल हुआ तो उसके एक्सरे में पैच दिखा. वहाँ पे एक्सरे शोड दैट शी हैड ए एक्सरे वाज शोइंग ए स्कार विच शोज दैट शी हैड ट्यूबरक्लोसिस बिफोर. सो क्या है कि वह वहाँ जाएगी तो अगेन उसको इम्यूनिटी कुछ कम होगा, तो क्या कि अगेन वो चांसेस है कि शी विल डेवलपिंग इट. तो उसके कारण क्या अब ऐसा है कि वो कभी भी वो बाहर जा नहीं सकती, क्योंकि उसका एक्सरे में वो डिस्क्वालीफाई हो जाती है. तो है फर्स्ट है कि लोकल लेशन फॉर्म होता है, लोकल लेशन फॉर्म होने के बाद में उसमें ट्यूबरकुलर फॉर्मेशन और कंसोलिडेशन में चेंज होता है और जहाँ भी कैविटी है वहाँ पे वो जलने लगता है. तीसरा स्टेप ये होता है कि वो जैसे हील होने लगता है तो इट विल लीव अ स्कार प्लस डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन होगा. वो इवन आफ्टर इयर्स जो है तुम एक स्कार छूटने के कारण इवन आफ्टर इयर्स यू विल टेक एन एक्सरे रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन और एनीथिंग यू विल गेट दैट स्कार. सो दैट वाज अबाउट द पैथोलॉजी. नाउ वी विल सी अबाउट द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन. क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन टीबी पेशेंट का क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में व्हाट ऑल यू विल सी, द पेशेंट विल बी हैविंग फीवर एंड नाइट स्वेट्स. रात यूजली फीवर आता है विथ नाइट में पसीना को छूटता, दैट इज अ साइन द पेशेंट इज हैविंग टीबी. तो फीवर आएगा, नाइट स्वेट्स आएगा, हिमोप्टिसिस खांसेगा तो उस वक्त खून निकलेगा. वेल ही विल बी कफिंग, देर उसमें खून, देर विल ब्लड स्टिंजेस, दैट इज हिमोप्टिसिस.
Then malaise, he will be having very weakness, dyspnea, breathing difficulty रहेगा, loss of weight रहेगा, क्योंकि already dyspnea है, उसको malaise है, तो automatically उसका eating habits down होगा, तो उसमें क्या उसको loss of weight होगा. Then he will be having lymphadenopathy. Lymph nodes जो है वो क्योंकि infection है तो lymph nodes क्या कि enlarge रहेगा, lymphadenopathy रहेगा. Then उसके बाद में he will be having pleuritic chest pain रहेगा, क्योंकि pleura में infection है, वहाँ पे उसके कारण क्या होगा कि he will be having pleuritic chest pain रहेगा. Then also then again he will be having symptoms of airway obstruction because of the lymph node involvement के कारण उसको डिफिकल्ट एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होगा, क्योंकि लिम्फ नोड एंड लास्ट है तो उसको ब्रीदिंग में डिफिकल्टी आएगा, क्योंकि बिकॉज लिम्फेडिनोपैथी है, लिम्फेडिनोपैथी मीन्स लिम्फ नोड एंड लास्ट होगा. सो दिस आर द डिफरेंट क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ये टीबी जो है कॉज करेगा. नाउ व्हाट आर द डायग्नोस्टिक मेथड्स. डायग्नोस्टिक मेथड्स फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज कि जो मेन है, फर्स्ट एक तो हम ट्यूबरकुलिन टेस्ट करते हैं, हमने ऑलरेडी क्लिनिकल पैथोलॉजी में पढ़ा था, ट्यूबरकुलिन टेस्ट करते हैं, उसमें अगर वो 10 mm से ज़्यादा में वो स्प्रेड हो रहा है तो इट्स क्लियरली शोज इट इज़ ट्यूबरकुलर पॉजिटिव. अगर नहीं है, एक तो है कि फीवर एंड कफ फॉर अ लॉन्ग टाइम, इट इज़ द फर्स्ट साइन, देन ट्यूबरकुलिन टेस्ट करते हैं एंड देन अपन ESR वगैरह होगा उसको वो एलिवेटेड रहेगा. देन देर कैन बी प्लूरल फ्लूइड कलेक्शन कैन बी देयर, देन कल्चर में ग्रोथ दिखेगा, और फिर उसके बाद में वी विल बी डूइंग इज चेस्ट एक्सरे. चेस्ट एक्सरे इज द मेन थिंग. चेस्ट एक्सरे में यूजली देयर विल बी आपको कंसोलिडेशन दिखेगा. कंसोलिडेशन मीन्स ग्रैनुलोम एज अ जहाँ भी ये ग्रैनुलोमेटस इन्फेक्शंस दिखेंगे, ये एज अ वाइट कलर में. चेस्ट एक्सरे में क्या है कि चेस्ट एक्सरे जब अपन देखते हैं तो अगर उसमें डार्क कलर मीन्स एयर जब रहता है तो दैट एरिया विल बी डार्क कलर, और जब वो लाइट है वाइट कलर रहता है दैट मीन्स वहाँ पे कुछ पैचेस है, लीजन्स है, पैचेस है, वो एक्सरे में अपन को दिखता है. फिर अपन और क्लैरिफिकेशन के लिए सीटी स्कैन या MRI कुछ कराते हैं. सो दिस आर द डिफरेंट मेथड मीन्स क्लिनिकल. तो दिस वॉज ऑल अबाउट tuberculosis. This was all about tuberculosis. So we have seen about what is tuberculosis. Tuberculosis granulomatous inflammation है, causative organism is mycobacterium tuberculi. फिर अपन ने mode of transmission देखा, inhalation, injection, inoculation, transplanted. फिर अपन etiopathologies pathogenesis देखे through lymphatic spread, mycogenesis and local spread. फिर अपन types देखा, primary, secondary, miliary. फिर अपन ने pathological changes देखा, clinical manifestations देखा, और अपन ने diagnostic methods देखा. So this is all about tuberculosis. Hope you have understood. If you have any doubt, then kindly ask. Thank you.